students. Hi, everybody. A very good evening to everyone right in there. Welcome to the very session. My name is Preksha Sharma, your English educator at Unacademy, and I give you all a very warm welcome to this session, wherein we are going to deal with the chapter, The Happy Prince, and word-to-word explanation is going to be there. So I urge you all to please make sure that you all are listening to me very carefully. And in case if you're coming up with any doubt and if something is not making sense to anybody right in there, please make sure you all are asking me the questions, okay? The session is going to be an important one, there wherein I'm gonna explain you every bit of the chapter. So it's your core duty to make sure that you all are attending it and you're letting your friends also know about the same, so that we can make a move with our session without any problem. So I hope that I am pretty loud and clear to everyone right in there, like what we are supposed to do in this very particular session. Okay guys, so I hope that I'm clear to everyone. Welcome to the very session, everybody. My name is Preksha Sharma, your English educator, guys. ठीक है, सो आज हम ये वाला चैप्टर करने वाले हैं और मेरा नाम प्रेक्षा शर्मा, योर इंग्लिश एजुकेटर. आई हैव बीन टीचिंग यू ऑल फॉर क्वाइट सम टाइम टू बी रियली गुड इन योर कम्युनिकेशन स्किल्स एंड टू स्कोर गुड मार्क्स इन योर अकेडमिक्स एज वेल. इट्स गोना बी लाइक लिटरली वेरी वेरी हेल्पफुल एवरीवन. इफ यू गाइस हैव बीन फॉलोइंग मी डेडिकेटेडली एंड जस्ट फॉलोइंग व्हाट एवर आई हैव बीन सेइंग सो फार, देन दैट्स गोना बी लाइक रियली हेल्पफुल फॉर यू योर सेल्फ. Okay, please make sure that you all are not missing out anything important and you are taking care of every bit of it. Alrighty people, it's gonna be an important session, so kindly make sure that you are letting your friends also know about it. Alrighty everybody, hey Shivesh, hi dear, welcome to the very session. So the name of the chapter is The Happy Prince. Okay, we're gonna deal with the word to word explanation. Now I want to know from all of you, like, how many of you have already read the chapter? What do you really understand about it? Like, how do you take it? Do you find that the chapter is like really an interesting one or not? Because I would like to know from all of you, like, how you need to go ahead with the entire understanding of the chapter. What do you get from the chapter? What is your personal understanding? What do you like, what is the message of the theme that is so very much understandable to you in this very particular chapter? Okay Shivesh, you have read the chapter, so could you please just let me know what exactly is being given in the chapter, so that I would come to know, like, what's your personal understanding about it. Quickly everyone. Yes everyone, quickly. Okay, hi Harshada, hi Shubham, hi Technical. Okay everybody, a very good evening. चलिए ठीक है, तो चैप्टर में क्या दे रखा है अभी आप देखोगे. पहली चीज तो मैं आप लोगों को ऑल राइट बताऊं, वो ये है कि चैप्टर का टाइटल है द हैप्पी प्रिंस. ओके, सो प्लीज रिमेंबर द नेम ऑफ द टाइटल, द वे इट इज बीइंग गिवन. इट्स रियली एन इम्पॉर्टेंट थिंग. आई हैव बीन सेइंग दिस इन ऑल माय सेशंस कि आप लोगों को एग्जैक्ट नेम पता होना चाहिए टाइटल का, ठीक है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है. प्लीज मेक श्योर दैट यू डू दैट. ऑल राइट, लाइक इट्स एन इम्पॉर्टेंट थिंग, हेल्पिंग नीडी इन लव. All right, between prince and swallow, right? That's right. The happy prince is helping nature person, right? Ruchi, you are right about that. Hey Prakar, hi dear. ठीक है, सो जो टाइटल दे रखा है आपको वो उसी की तरह मतलब वैसे ही लर्न करना है जैसे कि दे रखा है. कीप दिस इन योर माइंड, इट्स एन इम्पॉर्टेंट थिंग. ठीक है, अब हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं. तो देखो, मैं आप लोगों को ये हमेशा बोलती हूँ, लाइक वट एवर इज बिंग गिवन राइट एट द स्टार्ट ऑफ योर चैप्टर, दैट वर्क्स एज वॉट. किस तरीके से ये हमारा काम करता है, जैसे कि कोई मूवी आती है, आपको पहले ट्रेलर देखते हो, आप टीजर देखते हो, आपको पता चलता है इस मूवी में कटरीना कैफ ने काम किया है या शिल्पा शेट्टी ने काम किया है और समबडी एल्स हैज वर्कड इन इट. सो यू कम टू नो दैट ओनली वेन यू सी द ट्रेलर. तो ये जो आपका इन्फॉर्मेशन यहाँ बॉक्स में दे रखी होती है ना, ये बहुत काम की इन्फॉर्मेशन होती है. मतलब कभी कभी कुछ ऐसे चैप्टर्स होते हैं जहाँ पे आपका क्वेश्चन का आंसर या फिर कुछ भी एक इन्फॉर्मेशन दे रखी होती है इसी बॉक्स में. सो यू बेटर रिमेंबर दैट ऑलवेज. ठीक है, दैट इज रियली गुड. ऑल राइट, नहीं शिवेश, आपको स्टोरी की समरी नहीं देखनी है. ठीक है, दैट इज नॉट रियली इम्पॉर्टेंट एंड यू शुडंट बी इवन गोइंग अहेड विद दैट. सो द हैप्पी प्रिंस वॉज अ ब्यूटिफुल स्टैचू. ठीक है, यहाँ पे क्या है,
स्टैच्यू क्या है? स्टैच्यू इज बेसिकली वर्ड लाइक स्टैच्यू इज लाइक कि आपको मतलब एक मूर्ति, ठीक है. सो द हैप्पी प्रिंस एक बहुत ही सुंदर मूर्ति थी, ठीक है. ही वॉज कवर्ड विद गोल्ड, तो वो क्या है, पूरे सोने से मतलब उनको पूरा कवर किया हुआ था. ही हैड सफायर्स फॉर आईज. सफायर इज अ जेम स्टोन, ठीक है, वो एक जेम स्टोन होता है. उनकी सफायर्स की आईज थी. एंड रूबी, और उनकी जो तलवार थी उसके अंदर रूबी का स्टोन था. वाई डिड ही वॉन्ट टू पार्ट विद ऑल द गोल्ड, वो क्यों चाहते थे कि मुझे मेरा जितना भी गोल्ड है वो दे दिया जाए, जो भी उनके पास था, और उनके वो प्रेशियस स्टोन. तो आपको पता चल गया कि हम यहाँ पे समवेयर वी आर डीलिंग विद द स्टैच्यू, ठीक है, विच इज कवर्ड विद गोल्ड, जो सोने से बना हुआ है, जहाँ पे सारे जेम स्टोन्स हैं. वो क्यों उस गोल्ड से दूर होना चाहते थे? ऑल राइट, लाइक हाउ डू वी कम टू नो अबाउट दैट? इज दैट क्लियर एवरीवन? इज दैट क्लियर गाइस? ओके, चलिए अब हम आगे चलते हैं. नाउ वी आर गोना रीड इट लाइक वर्ड बाय वर्ड, एंड आई एम गोना एक्सप्लेन यू ऑल द रीजन. आई सॉरी, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू ऑल द मीनिंग. ओके, लेट्स गेट गोइंग एवरीवन. प्लीज मेक श्योर दैट यू आर मार्किंग ऑल द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इवन इन योर बुक. दैट्स गुड फॉर योर अंडरस्टैंडिंग एज वेल. ओके, इट सेज हाई अबव द सिटी ऑन अ टॉल कॉलम स्टूड द स्टेच्यू ऑफ द हैप्पी प्रिंस. तो मतलब बहुत ज्यादा ऊपर, ठीक है, सिटी के पास, मतलब सिटी में एक टॉल कॉलम. कॉलम क्या हुआ, मतलब एक ऐसा प्रॉपर एक एरिया बना रखा है. ओके, उस पर क्या खड़ा था, एक स्टेच्यू, एक मूर्ति खड़ी थी. किसकी? हैप्पी प्रिंस की, ठीक है. ही वॉज गिल्डेड ऑल ओवर विथ थिन लीव्स. गिल्डेड मतलब कि पूरा भरा होना, दैट मीन्स कवर्ड ऑल ओवर. तो वो पूरा ऑल ओवर ही वॉज कवर्ड विथ थिन लीव्स, यानी कि बिल्कुल पतली, ठीक है, थिन लीव्स ऑफ फाइन गोल्ड, मतलब कि बहुत पतली पतली लीव्स के, मतलब फाइन गोल्ड में लीव्स थी, ठीक है, मतलब वो पूरे गोल्ड से बने हुए थे. फॉर आईज, आंखों के लिए, ही हैड टू ब्राइट सफायर्स, उनकी आंखों में दो प्रेशियस स्टोन्स लगे हुए थे. और क्या नाम था उस स्टोन का? उस स्टोन का नाम था सफायर. एंड अ लार्ज रेड रूबी, और एक बड़ी सी रेड कलर का जो स्टोन था, रूबी इज द नेम ऑफ अ स्टोन, ओके, विच इज रेड इन कलर. इट ग्लोड, ग्लोड मतलब वो चमक रहा था. इट वॉज शाइनिंग ऑल राइट ऑन हिज स्वॉर्ड हिल्ट. वॉट डू यू अंडरस्टैंड बाई हिल्ट एनी वन? बेटा सफायर वो होता है, क्या कहते हैं, एक वो होता है, क्या बोलते हैं, स्टोन होता है. स्टोन मतलब आपने देखा होगा लोग अंगूठी पहनते हैं, ठीक है, तो वो उसमें एक स्टोन नाम का उसे बोला जाता है. दैट इज द नेम ऑफ द स्टोन, ठीक है, प्रेशियस स्टोन है, मोती आप लगा लो, नॉट मोती बट हाँ, उसे मतलब आप ये मान लो रंगीन पत्थर होता है वो. ओके, इज दैट क्लियर? जल्दी बताओ, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय स्वॉर्ड हिल्ट? क्वाइट अ कॉमन वर्ड, नॉट दैट डिफिकल्ट. टेल मी क्विकली एवरीवन. स्वॉर्ड हिल्ट, टॉप ऑफ द, यस, टॉप. देखो आपको ये अगर स्वॉर्ड दिख रहा है ना, यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये अच्छे से देखो, यहाँ पे रेड कलर का ना, यानी कि स्वॉर्ड हिल्ट इज दी हैंडल, आपकी तलवार का जो हैंडल होता है ना वो, तो उसका जो हैंडल था तलवार का, उस पे एक रेड रूबी था. तो आपको ये ध्यान रखना है, उसकी बॉडी पे थिन गोल्ड लीव्स थे, उनकी दोनों आंखों में सफायर लगा हुआ था, ठीक है, जो स्टोन का नाम है, और उसकी जो तलवार का हैंडल था उस पे क्या लगा हुआ था, रेड कलर का स्टोन. ओके, वन नाइट, एक रात को, देयर वहां पे, प्लीज रिमेम्बर, लाइक वेन एवर वी आर डीलिंग विद देयर, इट इज अबाउट द प्लेस. ओके, वेन एवर वी आर डीलिंग अबाउट दिस देयर, इट इज डीलिंग विद पर्सन्स. ओके, सो यू बेटर रिमेम्बर दैट. एम आई क्लियर ऑन दिस एवरीवन? एम आई क्लियर ऑन दिस गाइस? ठीक है, सो वहां पे एक रात, वन नाइट, एक रात को वहां पर फ्लू ओवर द सिटी अ लिटिल स्वेलो. स्वेलो इज अ बर्ड, ठीक है, तो उस सिटी के ऊपर से एक छोटा सा स्वेलो वहां से निकल रहा था.
हिज फ्रेंड्स हैड गॉन अवे टू इजिप्ट. अब आप देखो, हम यूजुअली क्या कहते हैं, किसी भी बर्ड या एनिमल के लिए प्रोनाउन इट यूज करते हैं. इस चैप्टर में हिज इसलिए यूज किया जा रहा है क्योंकि ये पोएटिक लाइसेंस, मतलब आई मीन ये ऑथर का राइट है कि वो जिस तरीके से ट्रीट करना चाहे ही कैन डू दैट. ऑल राइट, सो वी आर जस्ट गोइंग टू फॉलो वॉट द राइटर हैज ऑलरेडी डन. तो हिज फ्रेंड्स हैड गॉन अवे टू इजिप्ट. जो उसके दोस्त थे वो ऑलरेडी इजिप्ट चले गए थे. कब चले गए थे? 6 हफ्ते पहले, रिमेंबर दैट. बट ही हैड स्टेड बिहाइंड, लेकिन वो पीछे रुका रहा. देन ही डिसाइडेड टू गो टू इजिप्ट टू. फिर उसने डिसाइड किया कि वो भी इजिप्ट जाएगा. ऑल डे लॉन्ग ही फ्ल्यू, पूरे दिन ना वो उड़ता रहा. एंड एट नाइट टाइम ही अराइव्ड एट द सिटी, और रात के समय वो वहां पर सिटी पर आया था. वेयर शेल आई पुट अप, ही सेड. उसने कहा कि मैं कहाँ पर क्या कहते हैं रहूं. ठीक है, दैट मीन्स कि मैं कहाँ पर रुकूं वेट करने के लिए, क्योंकि वो पूरे दिन उड़ रहा था. तो रात को अब वो सिटी पे पहुंचा, तो उसने सोचा कि मैं ना कहाँ पे थोड़ी पुट अप, बेसिकली मीन्स मैं कहाँ पर आराम करूं. ही सेड आई होप द टाउन हैज मेड प्रिपरेशंस. वो कह रहा है कि मुझे मतलब आई होप कि इस टाउन में कोई जगह हो. आई होप द टाउन हैज मेड प्रिपरेशन, बेसिकली रेफर टू द फैक्ट. ही इज सेइंग ऑल राइट. शिवेश, आंसर लिखोगे का क्या मतलब हुआ बेटा? ऑफकोर्स यू हैव टू राइट एन आंसर. आई मीन लाइक वॉट डिड, वॉट आर यू आस्किंग, वॉट काइंड ऑफ क्वेश्चन इज दैट? ऑफकोर्स यू विल बी राइटिंग द आंसर्स इन योर एग्जामिनेशन. डोंट यू वॉन्ट टू डू दैट? ओके, सो वी सी वेयर शैल आई पुट अप. वो कह रहा है कि मैं कहाँ पर रुकूँ. ठीक है, वो कह रहा है कि आई होप, मुझे आशा है कि इस टाउन ने मेरे आने की कुछ प्रिपरेशन कर रखी होगी. लाइक दैट, ओके. देन ही सॉ द स्टैचू ऑन द टॉल कॉलम. तो उसने फिर देखा कि ये जो स्टैचू है ना, बहुत बड़ा टॉल कॉलम पे बना रखा है. आई पुट अप देयर, ही क्राइड. सो उसने ना ऐसे मतलब खुशी से क्राई, इज नॉट लाइक क्राइंग वाला क्राइंग, वेयर ही इज वेयर ही इज क्राइंग एज इन द टीयर्स फॉलिंग फ्रॉम हिज आईज. वो खुशी से बोलता है मैं ना वहां पे रुकूंगा. इट्स अ फाइन पोजिशन विथ प्लेंटी ऑफ फ्रेश एयर. कह रहे वो वाली जगह ना बिल्कुल ठीक है, वहां पे बहुत ज्यादा हवा भी है. नाउ सो ही अलाइटेड जस्ट बिटवीन द फीट ऑफ द हैप्पी प्रिंस. अलाइटेड मतलब एडजस्टेड हिमसेल्फ. ठीक है, अलाइटेड का बेसिकली मतलब होता है एडजस्टेड हिमसेल्फ. कहाँ पे? इधर फीट के बीच में. ठीक है, नाउ आई हैव अ गोल्डन बेडरूम. अब वो कहता है कि मेरा तो गोल्डन बेडरूम है. क्यों? क्योंकि वो गोल्ड, इधर भी उसके इधर पैर पे भी गोल्ड था, इधर पैर पे भी गोल्ड था, तो वो उसके बीच में सो रहा था. तो वो कह रहा था कि मेरा तो गोल्डन बेडरूम है. ठीक है, ही सॉफ्टली, ही सेड सॉफ्टली. उसने खुद को आराम से अपने आप को बोला एज ही लुक्ड अराउंड, जैसे कि उसने आसपास देखा. एंड ही प्रिपेयर टू गो टू स्लीप. और वो मतलब बस अब सोने ही वाला था, वो रेडी हो गया था. यहाँ पे सेमी कोलन आ गया. बट जस्ट एज ही वॉज पुटिंग हिज हेड, लेकिन जैसे ही वो अपना सर, ही वॉज पुटिंग हिज हेड अंडर हिज विंग, अ लार्ज ड्रॉप ऑफ वॉटर फेल ऑन हिम. अंडर हिज विंग मतलब लाइक द बर्ड दे हैव गॉट अ वे टू स्लीप. ओके, सो वो अपना पूरा विंग के अंडर सर रख के सोता. तो उसने कहा जैसे ही मैं अपना सर रखने वाला था अपने विंग के अंदर, एक बड़ी ड्रॉप पानी की मुझ पर गिर गई. ठीक है, दैट इज वॉट ही सेड. ऑल राइट, येस येस शिवेश, यू आर राइट अबाउट दैट. ऑल राइट, सो वैसे ही वो उस पर गिर गई. ठीक है, वॉटर फेल ऑन हिम. नाउ वॉट अ क्यूरियस थिंग, नाउ ही क्राइड. वो कह रहा है ये क्या है, मतलब ये तो बहुत आश्चर्यचकित बात है, पानी कहाँ से गिरा है? देर इज नॉट अ सिंगल क्लाउड इन द स्काई. वो कह रहा है कि यहाँ तो एक बादल भी नहीं है, क्या कहते हैं, आसमान में. और जो स्टार्स हैं, तारे हैं, दे आर क्वाइट क्लियर. क्वाइट यहाँ पे इंटेंसिफायर है, ये बताने के लिए कि बहुत ज्यादा क्लियर है और बहुत ब्राइट है. एंड येट इट इज रेनिंग, फिर भी बारिश हो रही है. यहाँ पे देखो एक्सक्लेमेशन आया है इन ऑर्डर टू एक्सप्रेस हिज शॉक. ठीक है, दैट वॉज रियली शॉकिंग फॉर हिम कि कहाँ से गिरा है. ठीक है, देन अनदर ड्रॉप फेल. देखो फर्स्ट ड्रॉप फेल, ही इट वॉज रियली क्यूरियस फॉर हिम. ठीक है, सेकेंड ड्रॉप फेल. ठीक है, उसके बाद उसने क्या कहा, वॉट इज द यूज ऑफ अ स्टैचू इफ इट कैन नॉट कीप द रेन ऑफ. वो कह रहे क्या मतलब है इस मूर्ति का, अगर ये मेरे को बारिश से नहीं बचा सकता है. आई मस्ट लुक फॉर अ गुड चिमनी पॉट. वो कह रहा है मुझे ना एक अच्छे से चिमनी के पॉट में जाके बैठना चाहिए, वहां जाके ना मुझे बारिश से मैं बच जाऊंगा. एंड ही डिटर्मिंड टू फ्लाई अवे. डिटर्मिंड का क्या मतलब हुआ कि उसने ये डिसाइड कर लिया. ठीक है, ऑल राइट.
उसने ये डिसाइड कर लिया कि अब वो वहां से जाएगा, ठीक है, फ्लाई अवे मतलब उड़ जाएगा. बट बिफोर ही हैड ओपन्ड हिज विंग्स, लेकिन अपने पंख फैलाने से पहले, और थर्ड ड्रॉप फेल, एक तीसरी ड्रॉप उस पे गिरी. एंड ही लुक्ड अप, और उसने ऊपर देखा एंड सॉ, व्हाट डिड ही सी? ओके, नाउ ही इज लाइक, ओ माय गॉड, व्हाट इज दैट? सो यू हैव टू रिमेम्बर दिस. व्हेन डिड ही लुक अप? ही हैड लुक्ड अप ओनली व्हेन द थर्ड ड्रॉप हैड फॉलन ऑन हिम. सो ऑन द वेरी फर्स्ट फॉल ही वाज जस्ट शॉक्ड, लाइक वेयर इज द क्लाउड. ऑन द सेकेंड फॉल ही इज लाइक दैट दिस स्टैचू इज कंप्लीटली यूजलेस. एंड ऑन द थर्ड फॉल फाइनली ही हैड लुक्ड अप. ओके, एंड व्हाट डिड ही सीन? द आईज ऑफ, ओके, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ओके, कीप दिस इन योर माइंड. दैट इज द आईज ऑफ द हैप्पी प्रिंस, ऑल राइट, वर फिल्ड विद टीयर्स, एंड टीयर्स वर रनिंग डाउन हिज गोल्डन चीक्स. ओके, हिज फेस वॉज सो ब्यूटिफुल इन द मून लाइट दैट द लिटिल स्वेलो वॉज फिल्ड विद पिटी. डू ऑल गेट दैट? तो जो वो आईज थी ना हैप्पी प्रिंस की, वो ना आंसुओं से भरी हुई थी, और आंसू ना उस उनके गोल्डन चीक से नीचे गिर रहे थे. वाई गोल्डन चीक्स? क्यों गोल्डन चीक्स है एवरीवन? टेल मी गाइज, वाई गोल्डन चीक्स? हाय देव जोशी, वाई गोल्डन चीक्स एवरीवन? क्विकली एवरीवन, गोल्डन चीक्स क्यों बताया है? हाउ डू बी कम टू नो की गोल्डन चीक्स हैं? टेल मी गाइज इन द कॉमेंट सेक्शन. या बिकॉज इट्स अ स्टैच्यू, बिकॉज द स्किन वॉज गोल्ड, फाइन गोल्ड लीव्स, राइट? दैट इज वॉट वी सॉ. Who are you? ठीक है, तो अब हमने देखा कि गोल्डन चीक्स थे, ठीक है, उसका फेस बहुत ज्यादा सुंदर लग रहा था मून लाइट में, मतलब चांद की रोशनी में, दैट द लिटिल. अब यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे पहले हमने अ लिटिल स्वेलो देखा था, ठीक है, यहाँ पे हम द लिटिल स्वेलो इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि अब मैं स्पेसिफिकली उस बर्ड की बात कर रही हूँ. एंड वो इमिडिएटली दया से भर गया. पिटी इज लाइक दया, ठीक है. वो क्या, हू आर यू? ही सेड, आप कौन है? लिटिल स्वेलो क्या कहता है, आप कौन हो? आई एम द हैप्पी प्रिंस. अब वो स्टैचू बोल रहा है मैं हैप्पी प्रिंस हूँ. वाई आर यू वीपिंग देन? वीपिंग इज लाइक क्राइंग विदाउट मेकिंग एनी नॉइज, मतलब आंसू का सिर्फ गिरना. क्राइंग इज लाइक कि आप आवाज भी कर रहे हो और आप रो रहे हो, लेकिन वीपिंग इज लाइक कि आप सिर्फ रो रहे हो और आंसू गिर रहे हैं, ठीक है. वाई आर यू वीपिंग देन? अब तुम रो क्यों रहे हो? स्वेलो ने पूछा. यू हैव क्वाइट ड्रेंच्ड मी. नाउ ही सेइंग कि तुमने मुझे थोड़ा मतलब भिगा दिया है. ड्रेंचिंग इज लाइक बींग वेट कम्प्लीटली, दैट इज दैट यू लाइक यू वर इन वॉटर एंड नाउ लाइक दैट इज यू आर टोटली इन अ ड्रेंच सिचुएशन. ओके, now now he says why are you weeping then? Okay, when I was alive. Okay, now this is really one of the very important points that you all need to keep in your mind. Let me just highlight it. Also you guys keep this in your mind that whenever we are dealing with these important things, no, you're always highlighting it. When I was alive and had a human heart, okay, I did not know what tears were, for I lived in the palace, okay, where sorrow is not allowed to enter. अब वो क्या कह रहे हैं कि जब मैं जिंदा था और मेरे पास एक ह्यूमन का दिल था, मुझे ये नहीं पता था कि आंसू क्या होते हैं. क्यों? क्योंकि मैं पैलेस में रहता था. पैलेस यानी कि मैं कहाँ रहता था? व्हाट इज पैलेस? पैलेस इज महल. वो कह रहे हैं कि मैं महल में रहता था, ऑल राइट, जहाँ पे सोरो, सोरो यानी सैडनेस इज नॉट अलाउड टू एंटर, जहाँ पे क्या कहते हैं, जो सोरो है उसका आना मतलब अलाउड नहीं है. माई कर्टियर्स कॉल मी द हैप्पी प्रिंस. माई कर्टियर्स मतलब जो मेरे कोर्ट में जितने भी मंत्री थे, मंत्री लोग आर द कर्टियर्स, ठीक है. तो मेरे जितने भी वहाँ पे कोर्ट में लोग थे, कोर्ट एज इन कि जो हमारी असेंबली लगती थी, वहाँ पे जितने भी मेरे मिनिस्टर्स थे, वो सब मुझे द हैप्पी प्रिंस बोलते थे. एंड द एंड हैप्पी इंडीड आई वॉज. इंडीड का क्या मतलब हुआ? इंडीड बेसिकली मीन्स कि हाँ, मैं इनफैक्ट हैप्पी था भी. So I lived and so I died. इसलिए मैं जिया और फिर मैं मर गया.
एंड नाउ दैट आई एम डेड, और अब जब मैं मर चुका हूँ, दे हैव सेट मी अप हेयर सो हाई, उन्होंने मुझे यहाँ पे इतना ऊंचे लेवल पर सेट कर दिया है दैट आई कैन सी द अगलीनेस, मतलब मुझे जितनी भी मतलब गंदगी है दुनिया में वो दिखाई दे रही है, एंड ऑल द मिजरी ऑफ माई सिटी. मिजरी एवरी वन, वॉट डू यू मीन बाई मिजरी? टेल मी द मीनिंग ऑफ द टर्म मिजरी इन द कॉमेंट सेक्शन प्लीज. वॉट इज द मीनिंग ऑफ द टर्म मिजरी एवरीबडी? Yes, tell me guys in the comment section. Shivesh, for that you need to come in the plus classes. Okay, that'll be the best option. Okay, misery basically refers to your sufferings. ठीक है. Of my city, and though my heart is made up of lead, वो कह रहे कि मेरा जो दिल है अब lead का है, yet I cannot choose but weep, लेकिन अब मैं कुछ नहीं कर सकता लेकिन बस रो सकता हूँ. What is he not solid gold? Okay, said the sweller to himself. वो कह रहे क्या ये पूरा solid gold का नहीं बना हुआ? He was too polite to make any personal remarks. आप देखो, आप जो वो था ना, क्या कहते हैं, स्वेलो था, he was really like very kind at heart. Okay, very soft at heart, very sweet at heart. And that is why he didn't say anything. Instead, he said that he was too polite to make any personal remarks. That means कि वो बहुत ज़्यादा polite manner, मतलब polite था कि किसी को ऐसे personally remark करके, as in किसी को ऐसे personally बोल के उसको harm कर सके. Alright, so he was not really liking it. Okay, now what happened is, far away, बहुत दूर, continued the statue in a low musical voice. तो बहुत दूर, वो एक ऐसी थोड़ी सी कम आवाज में बोला कि बहुत दूर, far away, बहुत दूर, in a little street, ठीक है, एक छोटी सी, मतलब street में, एक छोटी सी lane में, there is a poor house, एक गरीब घर है. One of the windows is open. उस घर की एक विंडो, one of the, मैंने पहले भी आप लोगों को बताया, one of the एक ऐसा expression है जिसके बाद जो भी noun use होता है वो हमेशा plural होता है, लेकिन उसके साथ जो verb use होता है वो हमेशा singular होता है. So make sure कि आप ये subject verb agreement के main aspect को highlight कर रहे हो, ठीक है. So one of the windows, एक खिड़की उस घर की खुली हुई है, and through it, and और उससे, I can see, मैं देख सकता हूँ एक औरत को, seated at a table, जो एक टेबल पर बैठी है. Her face is thin, उनका जो चेहरा है वो पतला है, and worn, worn का मतलब tired, ठीक है, थकावट है चेहरे पे, and she has coarse, coarse मतलब rough, ठीक है, red hands, लाल हाथ हो चुके हैं, लाल दिख रहे हैं. All pricked by the needle. All pricked by the needle मतलब कि वहाँ पे सुइयाँ चुभी हुई हैं, ठीक है. Pricking is like when you are just like pricking it like that. I mean आप उसको ऐसे लगा रहे हो. Okay. For she is a seamstress. Seamstress कौन होता है? जैसे आप बोलते हो female दर्जी, right? A tailor. Okay. जो चीजें सीता है. All right. She is embroidering. वो क्या कर रही है? वो embroider कर रही है. फ्लावर्स मतलब वो फ्लावर्स लगा रही है किस पे? एक सेटिन गाउन पे. सेटिन इज अ टाइप ऑफ क्लोथ, ठीक है. गाउन इज लाइक अ प्रॉपर लॉन्ग ड्रेस, ठीक है. फॉर द लवलीएस्ट, द के साथ यहाँ पे मैंने सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव लगाया है तो इसलिए लवलीएस्ट आया है, ठीक है. मतलब क्योंकि यहाँ सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव यूज कर रहे हो इसलिए द आ रहा है, ठीक है. सो शी इज सेइंग शी इज एम्ब्रॉयडरिंग, ये एम्ब्रॉयडर कर रही हैं क्या? फ्लावर्स एक सेटिन गाउन पे. किसके लिए? जो सबसे ज्यादा सुंदर है. कौन है वो? क्वींस मेड्स ऑफ ऑनर, ठीक है. सो किसके लिए कर रही हैं? जो क्वींस मेड और मेड्स ऑफ ऑनर हैं उनके लिए वो क्या कहते हैं एम्ब्रॉयडरी कर रही है, ठीक है. टू वेयर एट द नेक्स्ट कोर्ट बॉल, यानी कि वो जो नेक्स्ट बॉल होगा उसमें पहनेंगी. इन अ बेड इन द कॉर्नर ऑफ द रूम, तो वहाँ पे एक कमरा है, उस कमरे के कॉर्नर में हर लिटिल बॉय, जो उनका छोटा बच्चा है, लिटिल इज लाइक छोटा बच्चा, छोटा लड़का है, ही इज लाइंग इल, मतलब वो जो है बीमार पड़ा है. ही हैज अ फीवर, उसको बुखार है, एंड इज आस्किंग हिज मदर, और वो अपनी मम्मी को बोल रहा है टू गिव हिम ऑरेंजेस, कि उसको ऑरेंज दिए जाए. His mother has nothing to give him. उसकी मम्मी के पास कुछ नहीं है उसको देने के लिए, but river water, यानी कि नदी का पानी.
ओके सो ही इज क्राइंग, इसलिए वो रो रहा है. स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, विल यू नॉट ब्रिंग हर द रूबी आउट ऑफ माई स्वॉर्ड हेल. तो नाउ ही इज लाइक मेकिंग अ रिक्वेस्ट. ठीक है, यहाँ पे वो क्या कहते हैं, स्वेलो से एक रिक्वेस्ट करता है कि स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, दिस इज हाउ ही से, क्या तुम उसके पास तक वो ये रूबी स्टोन नहीं लेके जाओगे जो मेरे स्वॉर्ड के हिल्ट में है, यानी मेरी जो तलवार के हैंडल में है वो तुम नहीं लेके जाओगे. माई फीट आर फैस्टन्ड टू दिस पेडिस्टल. माई फीट मतलब जो मेरे पैर हैं वो इस पेडिस्टल, पेडिस्टल यानी कि इस कॉलम से, इस पत्थर से बंधे हुए हैं. एंड आई कैन नॉट मूव, और मैं मूव नहीं कर सकता हूँ. ऑल राइट, इज दैट क्लियर टू एवरी वन? एवरीबडी, द इमेज इज वेरी मच क्लियर माई डियर. यू जस्ट दैट यू हैव टू सेट योर वीडियो क्वालिटी वेल. ओके, इज दैट क्लियर? नाउ व्हाट डू वी सी नेक्स्ट? इट सेज, Now, I am waited for in Egypt, said the swallow. Swallow ने कहा, I am waited for in Egypt, मतलब कि जो मेरे फ्रेंड्स हैं वो इजिप्ट में मेरा इंतजार कर रहे हैं. माई फ्रेंड्स आर फ्लाइंग अप एंड डाउन द नाइल, मतलब इजिप्ट में नाइल रिवर के पास वो लोग ऊपर नीचे फ्लाई कर रहे हैं. एंड टेकिंग टू द लार्ज लोटस फ्लावर्स, एंड टॉकिंग टू द लार्ज लोटस फ्लावर्स, और वहाँ पे जो इतने सारे लोटस फ्लावर्स हैं वहाँ पे रिवर में, वो उनसे बात कर रहे हैं. सून दे विल गो टू स्लीप, जल्दी ही वो सोने चले जाएंगे. द प्रिंस एज द स्वेलो, अ प्रिंस ने, जो प्रिंस है हैप्पी प्रिंस, उसने स्वेलो से बोला टू स्टे विद हिम, कि वो उसके साथ रुके फॉर वन नाइट, एक रात के लिए, एंड बी हिज मैसेंजर, और उसका मैसेंजर बन जाए, यानी कि उसका एक तरीके से आप ये समझ लो कि मैसेज देने वाला या फिर हेल्प करने वाला, बेसिकली हेल्पर बन जाए. ठीक है, द बॉय इज सो थर्स्टी एंड द मदर सो सैड, ही सेड. हैप्पी प्रिंस कह रहा है कि जो वो बच्चा है वो बहुत ही ज्यादा प्यासा है, और जो उसकी मम्मी है वो बहुत ही ज्यादा दुखी है. ठीक है, आई डोंट थिंक आई लाइक बॉयज. ठीक है, स्वेलो ने कहा, मुझे नहीं लगता मुझे लड़के पसंद है. आई वॉन्ट टू गो टू इजिप्ट, मुझको ना, मैं इजिप्ट जाना चाहता हूँ. ठीक है, बट द हैप्पी प्रिंस लुक्ड सो सैड दैट द लिटिल स्वेलो वॉज सॉरी. लेकिन जो हैप्पी प्रिंस था, ऑल राइट, जो हैप्पी प्रिंस था वो बहुत ही ज्यादा दुखी लग रहा था दैट द लिटिल स्वेलो वॉज सॉरी, जो इस जिसकी वजह से लिटिल स्वेलो को बुरा लग रहा था. इट इज वेरी कोल्ड है, और यहाँ पे बहुत ज्यादा ठंड है, उसने बोला. बट ही अग्रीड टू स्टे विद हिम फॉर वन नाइट एंड बी हिज मैसेंजर, लेकिन वो रेडी हो गया कि एक रात के लिए वो उसके पास रुकेगा और उसका मैसेंजर बन जाएगा. So you see the kindness of this swallow right here, like it was being very cold, and for him it was not a very favorable kind of an environment, though he wanted to go to his friends to Egypt, and he even mentioned that his friends were waiting for him in Egypt, but still he decided that he would stay and he would be his messenger for one single night, which clearly shows that he was a kind-hearted bird, all right, and was really concerned about the feelings of the statue. If he wanted, he could have just concerned about, sorry, he would have just thought about himself and he would have gone away. No, but he didn't do that. Okay, is that clear, everyone? Yes or no in the comment section, please. Quickly, guys. सबको समझ में आया? Quickly, quickly. Yes, everyone. Did you all go get that well, guys? Right? Okay, now we are moving ahead, everyone. Which says, "Thank you, little swallow." Okay, said the prince. So prince ने क्या बोला? Thank you, little swallow. All right. The swallow picked out the great ruby from the prince's sword and flew away with it in his beak over the roofs of the town. All right. Now this is really one of the very important things that we are coming up with. कि जो little swallow ने thank you बोला, sorry prince ने thank you बोला. ट्वेलो ने क्या किया, वो जो ग्रेट रूबी, ग्रेट क्यों बोला गया उसे, वाई डिड वी से ग्रेट टू इट एनी वन, वाई डिड, सॉरी, वाई हैव वी यूज द ऑब्जेक्टिव ग्रेट विद इट, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट? हाय राजेश, हमने यहाँ पे क्यों यूज किया है ग्रेट? एवरीवन,
Yes, anybody, can you come up with a reason? We have used red because it has been taken from the happy princess sword. All right, ठीक है. और वो चला गया टाउन के ऊपर से, रूफ्स के, ठीक है, आई मीन सॉरी, जितने भी टाउन है उनके ऊपर से, ठीक है. ही पास बाय द कैथेड्रल. अब वो कहाँ कहाँ से निकला, दैट इज ऑल यू हैव टू कीप इन योर माइंड, ठीक है. ही पास्ड बाय द कैथेड्रल टॉवर. कैथेड्रल टॉवर के पास से निकला, जहां पे द वाइट मार्बल एंजल्स जो थे वो स्कल्पचर्ड थे, यानी कि उनकी मूर्ति वहां पे बनी हुई थी. फिर ही पास बाय द पैलेस. फिर वो वहां पैलेस से निकला एंड हर्ड द साउंड ऑफ डांसिंग. और नाचने की आवाज आने लगी. अब एक बहुत सुंदर लड़की केम आउट ऑन द बालकनी विद हर लवर. सो अ वेरी ब्यूटिफुल गर्ल, ओके, शी केम आउट, ठीक है, विद हर लवर इन द बालकनी, ऑन द बालकनी, ठीक है. आई होप माई ड्रेस विल बी रेडी इन टाइम फॉर द स्टेट बॉल. सो हु वाज शी? शी वाज दैट क्वींस मेड ऑफ ऑनर. उसने बोला कि काश, मतलब आई होप कि मेरी जो ड्रेस है वो रेडी हो जाएगी स्टेट बॉल तक. आई हैव ऑर्डर फ्लावर्स, मतलब मैंने ऑर्डर किए हैं फ्लावर्स जो एम्ब्रॉयडर हो, बट द सीमस्ट्रेस आर सो लेजी. लेकिन जो ये जो दर्जी लोग हैं बहुत ही ज्यादा लेजी हैं, बहुत ही धीरे काम करते हैं. ही पास्ड ओवर द रिवर. उसके बाद फिर वो रिवर के ऊपर से निकला और उसको लैंटर्न दिखाई दी जो कि शिप्स पे टंग रही थी. एट लास्ट ही केम टू द पुअर वुमेन्स हाउस. फिर लास्ट में वो वहां पे आया और उसने अंदर देखा. द बॉय वॉज टॉसिंग फीवरिशली ऑन द बेड. सो अब जो बॉय था वो वहां पे लेटा हुआ था और उसको बहुत तेज बुखार हो रहा था. एंड द मदर हैड फॉलन अस्लीप. और जो वो माँ थी, ठीक है, वो सो चुकी थी, ठीक है, शी वॉज सो टायर्ड, वो बहुत थकी हुई थी. इन ही हॉप्ड, यानी कि स्वेलो, अंदर कूदा. ओके, हॉपिंग इज लाइक जस्ट गेटिंग इन टू इट. इट वॉज बींग बिकॉज टू हेल्प समवन. ओके, एंड लेट द ग्रेट रूबी ऑन द टेबल. और वो रूबी जो है टेबल पे छोड़ दिया विमेन के थिम्बल के पास. ऑल राइट, बिसाइड द विमेन्स थिम्बल. नाउ देन ही फ्लू जेंटली राउंड द बेड. फिर वो बेड के पास घूमा, फैनिंग द बॉयज फॉर रेड. उसके बॉय को ऐसे अपने उससे फैन किया, ठीक है, विंग्स से, पंख से फैन किया. हाउ कूल आई फील, बच्चे ने बोला कि मुझे कितना ठंडा लग रहा है. आई मस्ट बी गेटिंग बेटर, मैं अब शायद ठीक हो रहा हूँ. एंड ही सैंक इन टू अ डिलीशियस स्लम्बर. स्लम्बर इज लाइक योर स्लीप, ठीक है, दैट इज वॉट ही सेड. देन द स्वेलो फ्लू बैक टू द हैप्पी प्रिंस. फिर जो स्वेलो था वो वापस से उड़कर हैप्पी प्रिंस के पास आ गया. एंड टोल्ड हिम, और बता दिया जो उसने किया था. इट इज क्यूरियस, ही रिमार्क, बट आई फील क्वाइट वार्म नाउ ऑल्दो इट इज सो कोल्ड. वो कह रहा है कि ये तो, मतलब मैं थोड़ा सा ना क्यूरियस हूँ, ठीक है, मतलब मैं, मतलब ये थोड़ी सी चीज़ अजीब है, क्यूरियस सा है कि अब मुझे ना थोड़ा गर्म लग रहा है लेकिन ठंडा है फिर भी, तो मतलब पता नहीं क्यों. ही इज़ लाइक, मुझे रीज़न नहीं पता. दैट इज़ बिकॉज यू हैव डन अ गुड एक्शन. प्रिंस कह रहा है इसलिए क्योंकि तुमने एक अच्छा काम किया है. एंड द लिटिल स्वेलो बिगेन टू थिंक. और वो लिटिल स्वेलो जो था उसने सोचना शुरू कर दिया था और फिर वो सोचते सोचते सो गया. थिंकिंग ऑलवेज मेड हिम स्लीपी. सो ये उसका एक कैरेक्टरिस्टिक ट्रेट था, ठीक है, जब भी वो कुछ सोचता था तो उसको नींद आ जाती थी. ऑल राइट, समझ में आया? नाउ देन द स्वेलो फ्लू बैक टू द हैप्पी प्रिंस. फिर जो स्वेलो था वो वापस से उड़ के हैप्पी प्रिंस के पास गया था. एंड टोल्ड हिम वॉट ही हैड डन. और उसको बताया था कि उसने क्या किया. ओके, वी आर ऑलरेडी डन विद दैट. ओके, सो वेन डे ब्रेक ब्रोक ही फ्लू डाउन टू द रिवर एंड हैड अ बाथ. तो जब, मतलब क्या कहते हैं, जो दिन आया, ऑल राइट, नया दिन आया, तो उसने क्या किया, वो ना रिवर के पास गया और नहाया, ठीक है. टुनाइट आई गो टू इजिप्ट, वो कह रहा आज रात को तो मैं इजिप्ट निकल जाऊंगा, ठीक है. एंड ही वॉज इन हाई स्पिरिट्स एट द प्रॉस्पेक्ट. मतलब ये बात सोच के वो बहुत ज्यादा खुश हुआ. ही विजिटेड ऑल द मॉन्यूमेंट्स एंड सेट अ लॉन्ग टाइम ऑन टॉप ऑफ द चर्च स्टीपल. उसने सारे मॉन्यूमेंट्स विजिट किए जो भी वहां पे थे, ठीक है, और वहां पे उनके ऊपर बैठ के, ठीक है, चर्च के स्टीपल, मतलब बिल्कुल ऊपर अपर पार्ट पे बैठ के उसने बहुत सारा टाइम स्पेंड किया. व्हेन द मून रोज, फिर जब चांद निकल कर आया वो वापस से हैप्पी प्रिंस के पास गया. हैव यू एनी कमीशंस फॉर इजिप्ट, आई एम जस्ट स्टार्टिंग. हैव यू एनी कमीशंस फॉर इजिप्ट, कि मतलब क्या तुम्हें कोई काम है इजिप्ट में, ठीक है, या किसी को कोई मैसेज देना है, क्योंकि मैं बस अब स्टार्ट करने वाला हूँ, मैं निकल रहा हूँ. स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, ठीक है, विल यू स्टे विद मी वन नाइट लॉन्गर. अब आप देखोगे कि ही इज आस्किंग फॉर अनदर फेवर. ऑल राइट, ओके, वॉट डू यू थिंक गाइज, वॉट इज गोइंग टू हैपन नेक्स्ट? वॉट विल हैपन नेक्स्ट एवरी वन? यस गाइज, वॉट विल हैपन नेक्स्ट?
Tell me, everyone. Make some guess. Come on, guys. Alrighty, so yeah, Prince will ask Swallow to help another person. Okay, so now we are saying what? Okay, another person, right? So now we see that the Swallow is going to stay again. So he, what does he say? Swallow, Swallow, little Swallow, will you stay with me one night longer? Atkya to mere saath ek aur raat rukoge? I am waited for an Ajib. तो आपको ये वाली जो उसकी स्टेटमेंट है ना वो याद रखनी है. उसने पहली बार में भी ये बोला कि मेरा वेट किया जा रहा है इजिप्ट में. इसने दूसरी बार भी यही बोला कि मेरा वेट किया जा रहा है इजिप्ट में. Swallow, Swallow, little Swallow, far away across the city. ये आपको याद रखना है कि जब भी उसको अपनी बात बोलनी होती थी, like how did he used to address the Swallow? He used to say Swallow, Swallow, little Swallow. Okay, that is what you have to keep in your mind. Am I clear on this? गाइस समझ में आ गया सबको ये? या दे जोशी, दैट्स राइट. सो ही सेज Swallow, Swallow, little Swallow, फार अवे अक्रॉस द सिटी, यानी बहुत दूर इस सिटी से उस पार. आई सी अ यंग मैन इन गैरेट. ओके, इन अ गैरेट. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द टर्म गैरेट एनीबडी? कि मुझे एक जवान आदमी दिखाई दे रहा है. ऑल राइट, सॉरी गाइज, आई हैव गॉट अ बैड थ्रोट. ओके ओके everyone, yes, a little, sorry, I see a young man, मतलब मुझे एक जवान आदमी दिखाई दे रहा है garret में. Garret basically refers to a small room which is not like very good, not very well furnished, ठीक है, अटीक रूम बोलते हो आप इसे, मतलब टॉप फ्लोर पे होता है ज्यादातर. ऑल राइट, नाउ ही इज लीनिंग ओवर अ डेस्क कवर्ड विद पेपर्स, मतलब वो झुका हुआ है एक डेस्क की तरफ, ठीक है, जो कि पेपर से कवर्ड है. एंड इन द ग्लास बाय हिज साइड देयर इज अ बंच ऑफ विदर्ड वॉयलेट्स, और मतलब एक ग्लास में उसके साइड पे एक ग्लास है जहाँ पे बहुत ही ज्यादा पुराने वॉयलेट्स रखे हुए हैं. उसका हेयर ब्राउन है, ठीक है, ब्राउन है और पतले, क्रिस्प इज लाइक पतले. ओके, एंड हिज लिप्स आर रेड एज अ पोमेग्रेनेट. हियर वी सी द यूज ऑफ द सिमिली. सिमिली इज व्हेन वी आर कंपेयरिंग एनीथिंग विद अदर थिंग बाय विद द यूज ऑफ एज और लाइक. ओके, and he has large and dreamy eyes, aur uski bahut hi badi aur matlab dreamy eyes hain, theek hai. He is trying to finish a play for the director of the theater, but he is too cold to write anymore. There is no fire in the grate and hunger has made him faint. So now he is like ki he is here talking about a person, a playwright. Okay, he is a playwright, and who playwright is basically a person who writes dramas, who write plays, who writes scenes. Okay, is that clear? So we see, I will wait with you one night longer. मैं आपके साथ वेट करूंगा एक देर रात तक. ओके, हु रियली हैड अ गुड हार्ट, ठीक है, Swallow ने बोला जिसका सही में एक अच्छा हार्ट था. He asked if he should take another ruby to the young playwright. उसने पूछा कि अगर वो एक दूसरा रूबी भी लेके जाए playwright के पास. Alas, वो कहते हैं sad. Alas is basically an expression when you are expressing your sadness, right? That's right. Okay, is that clear, everyone? So now it says, like he asked if he should take another ruby. No, sorry, alas, वो कह रहा है sad, I have no ruby now. कि मेरे पास अब कोई ruby नहीं है, Prince ने बोला. My eyes are all that I have left. अब मेरे पास सिर्फ मेरी आंखें हैं जो बची हुई हैं. They are made of rare sapphires. मतलब वो एक बहुत ऐसे stone से बने हुए हैं जो बहुत ही rare मिलते हैं और बहुत महंगे भी हैं. ठीक है, which were brought out of India 1000 years ago, ठीक है, जो हमें मिला था, ठीक है, 1000 यानी कि 1000 मतलब हजारों वर्ष पहले, सॉरी साल पहले. He ordered the Swallow, उसने Swallow को ऑर्डर किया, क्या ऑर्डर किया, टू प्लक आउट वन ऑफ देम, कि मेरी एक आंख को बाहर निकालें, दैट इज एक सफायर को बाहर निकालें, एंड टेक इट टू द प्ले राइट, और उसे ड्रामेटिस्ट यानी कि वो जो यंग मैन है उसके पास लेके जाए. He will sell it to the jeweler. वो ना इसे jeweler को बेच देगा,
ठीक है, यानी कि एक क्या कहते हैं क्या कहते हैं किसी ज्वेलर जूलर बेसिकली लाइक डीलिंग इन गोल्ड और एनी स्टोन उसको बेच देगा और एंड बाय फायरवुड और ना लकड़ खरीद लेगा और फिर उसको वहां पे लगा लेगा जिससे कि ठंड ना लगे और अपना प्ले भी टाइम पे फिनिश कर लेगा. डियर प्रिंस सेड द स्वेलर, स्वेलर ने बोला डियर प्रिंस आई कैन नॉट डू दैट, मैं ये नहीं कर सकता. और वो खुद रोने लग गया. ऑल राइट, वो खुद क्यों रोने लग गया, दिस इज वॉट वी कम टू नो. ऑल राइट, ऑल राइट, सो नाउ वॉट डू वी सी, वॉट डू वी बेसिकली सी दैट ही स्टार्टेड डूइंग वॉर लाइक ही सेड इट टू द जूलर. सो उसने कहा डियर प्रिंस आई कैन नॉट डू दैट, मैं ये नहीं कर सकता, और वो रोने लग गया. हियर वी कम टू नो दैट ही वॉज सो काइंड हार्ट, ही वॉज सो कनेक्टेड विद दैट स्वेलो, आई मीन द स्टैचू. सो दैट मीन्स दैट ही कुड फील द पेन, लाइक ही कुड रियली सी दिस दैट नाउ ही इज इवन रेडी टू लाइक बी अपार, सॉरी नाउ ही इज इवन रेडी टू डिपार्ट फ्रॉम, सॉरी ही इज रेडी टू पार्ट अवे विद फ्रॉम हिज विद हिज आई is also. So that was like completely a different thing. Okay, now said the swallow, I cannot do that, and he began to weep. Swallow, swallow, little swallow, said the prince, do as I command you. मैं जैन मैंने जैसे आपको ऑर्डर दिया वही करो. सो द स्वेलो प्लग्ड आउट द प्रिंसेस आईज, तो उसने ना प्रिंस की वो आंख बाहर निकाली एंड फ्ल्यू अवे टू द यंग मैन्स गैरेट, और उस यंग मैन के वो छोटे से घर में वहां पे चला गया. इट वॉज ईजी इनफ टू गेट इन एज देर वॉज अ होल इन द रूफ, ठीक है, तो मतलब दैट मीन्स इट वॉज नॉट वेरी वेल बिल्ड. वहां पे जाना बहुत ही आसान था, क्यों, क्योंकि वहां पे एक छेद था ऊपर उनकी छत में. थ्रू दिस ही डार्टेड एंड केम इन टू द रूम, थ्रू दिस ही डार्टेड मतलब कि वहां से वो अंदर चला गया और वो कमरे में आ गया. द यंग मैन हैड हिज हेड बरीड इन हिज हैंड्स, मतलब वो अपना हाथ ऐसे बरी करके बैठा हुआ था. सो ही डिड नॉट हियर द फ्लटर ऑफ द बर्ड्स विंग्स, ठीक है, इसलिए उसने ना मतलब उसका फ्लटर ऐसे फड़फड़ाना बर्ड के विंग्स को नहीं सुना. इन वेन ही लुकड अप, और जब उसने ऊपर देखा, ही फाउंड द ब्यूटिफुल सफायर, उसने देखा कि एक बहुत ही ज्यादा ब्यूटिफुल सफायर. ऑल राइट, ओके, एक बहुत ही ब्यूटिफुल मतलब एक बहुत ही ज्यादा ब्यूटिफुल सफायर, यानी कि एक जेम स्टोन. ऑल राइट, लाइक वेन ही सॉ इट नो बॉडी वॉज लाइंग ऑन द विदर्ड वॉयलेट्स, तो साइड में जो ग्लास था जहाँ पे विदर्ड वॉयलेट्स थे वहां पे वो पड़ा था. आई एम बिगनिंग टू बी अप्रिशिएटेड, ही क्राइड, वो ना बहुत ज्यादा खुश हो गया और उसने बोला कि अब मुझे ऐसे लगता है कि आप मेरे को मेरी सॉरी आप मेरे को क्या कहते हैं पहचान सही से मिल रही है. दैट इज वॉट ही सेड, कि अब मुझे सही से पहचान मिल रही है. डू यू गेट दैट, नाउ ही सेड कि अब मुझे अच्छे से पहचान मिल रही है. जस्ट अ मिनट गाइस, ओके, नाउ व्हाट डू वी सी, ही सेज नाउ सो द स्वेलो प्लग, सॉरी आई एम बिगनिंग टू बी अप्रिशिएटेड, कि अब मुझे अच्छे से पहचान मिल रही है. दिस इज फ्रॉम सम ग्रेट एडमायरर, ये किसी एक बहुत अच्छे एडमायरर की तरफ से है, मतलब समबडी लाइक हु लव्स मी, ओके, हु रियली अप्रिशिएट्स मी. ओके, Now what happens is he said, now I can finish my play. वो कह रहा अब मैं अपना जो ये play है उसे खत्म कर सकता हूँ. And he looked quite happy. और वो थोड़ा सा ना खुश लग रहा था. The next day, अगले दिन the swallow flew down to the harbor. He sat on the mast of a large vessel and watched the sailors working. तो harbor मतलब वो ship पे जाके बैठा, वहां पे उसने देखा कि जो sailors हैं वो काम कर रहे हैं. अब वो कह रहा मैं ना वो जिप जा रहा हूँ, ठीक है, बट नो बडी माइंडेड एंड वेन द मून रोज ही फ्ल्यू बैक. तो मतलब उसने बोला कि मैं जिप जा रहा हूँ, तो ऑब्वियसली किसी और ने तो ध्यान दिया नहीं. सो वो वापस से हैप्पी प्रिंस के पास गया. आई हैव कम टू बिड यू गुड बाय, तो वो कह रहा मैं आया हूँ तुमको गुड बाय कहने. स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, सेड द प्रिंस, विल यू नॉट स्टे विद मी वन नाइट लॉन्गर, क्या तुम मेरे साथ एक और रात नहीं रुकोगे. दैट इज वॉट ही डिमांडेड. Okay, now what does he say? Now it's a very important point that was being made by the swallow because he was really concerned about himself. He said, "It is winter. अब सर्दी हो गई है." Swallow ने answer दिया. And the snow will soon be here. और जल्दी ही snow भी snowfall भी होने लगेगा. In Egypt, the sun is warm on the green palm trees, and the crocodiles lie in the mud and look lazily about them.
वो कह रहा है कि जब इजिप्ट में क्या कहते हैं जो सन है वो वहां पे अभी गर्मी है, ठीक है, ग्रीन पाम ट्रीज पे वो शाइन कर रहा है, और जो क्रोकोडाइल्स हैं वो मिट्टी में मतलब आराम से पड़े रहते हैं और वो इधर उधर बहुत लेजीली देख रहे होते हैं इन द स्क्वायर बिलो. लेकिन हैप्पी प्रिंस इज जस्ट नॉट पेइंग हीड टू वॉट इज बींग टोल्ड बाई स्वेलो. इंस्टेड लाइक ही जस्ट कीप्स ऑन नरेटिंग द थिंग्स दैट ही वॉन्टेड टू टेल हिम. All right, now this is really one of the very important things you need to keep in your mind. All right, is that clear? Okay. तो नाउ व्हाट डू वी सी इन द स्क्वायर बिलो. प्रिंस हैप्पी प्रिंस ने बोला कि जो नीचे स्क्वायर है देयर स्टैंड्स अ लिटिल मैच गर्ल, मतलब एक छोटी सी बच्ची है वहाँ पे. शी हैज़ लेट हर मैचेस फॉल इन द गटर, मतलब मैच गर्ल मतलब कि उसके पास माचिस की तिल्लियाँ थी वो अब गटर में नीचे गिर गई हैं और वो सारी खराब हो गई हैं. उसके पापा उसको, हर फादर विल बीट हर, उसके पापा उसको मारेंगे इफ शी डज नॉट ब्रिंग होम सम मनी एंड शी इज क्राइंग. ऑल राइट, सो वो कह रहे हैं कि अगर मतलब उसके पापा से मारेंगे अगर वो घर पे पैसे नहीं लाती और वो रो रही है. शी हैज़ नो शूज, उसके पास कोई जूते नहीं है, कोई स्टॉकिंग्स नहीं है, एंड हर लिटिल हेड इज़ बेयर, और जो उसका छोटा सा सर है वो भी ऊपर से खाली है, मतलब कोई कपड़ा नहीं है. प्लक आउट माई अदर आई, मेरी दूसरी आँख को बाहर निकालो और उसको दे दो, एंड हर फादर विल नॉट बीट हर, और फिर उसके पापा उसको नहीं मारेंगे. दैट इज़ वॉट शी सेड. ऑल राइट, Do you all get that, everyone? सबको समझ आ रहा है? Does anyone have any doubt regarding it? Like, if there's something that's not making sense to any one of you? Yes, guys. Yeah. ठीक है. So now we see next is I will stay with you one night longer, but I cannot pluck out your eye. You would be quite blind then. Swallow, swallow, little swallow. Do as I command. So now he is like कि मैं आपके साथ रुक जाता हूँ. All right, एक और रात में, लेकिन मैं आपकी दूसरी आंख नहीं निकालूंगा वरना आप ब्लाइंड हो जाओगे, अंधे हो जाओगे. So now we see that the happy prince was like कि you are supposed to do like as I am commanding. मतलब because he was saying कि मैं जैसे order दे रहा हूँ बस वैसे ही follow करो. ठीक है. सो ही प्लग्ड आउट द प्रिंसेस अदर आई, सो वो उसकी दूसरी आंख निकाल लेता है एंड डार्टेड डाउन विद इट. डार्टेड डाउन मतलब वो वहां से बिल्कुल एकदम नीचे चला गया. ही स्विफ्ट पास द मैच गर्ल, वो मैच गर्ल के पास से निकला एंड स्लिप द जूल इन टू द पाम ऑफ हर हैंड, और उसके हाथ में उसकी हथेली पे वो जूल रख दिया. व्हाट अ लवली बिट ऑफ ग्लास. नाउ वो कह रही है कि ये तो बहुत अच्छा है, मतलब उसे आर पार दिखता है सफायर से. शी रैन होम, वो फटाफट से घर गई हंसते हुए. देन द स्वेलो केम बैक टू द प्रिंस, वो वापस आई. यू आर ब्लाइंड नाउ, वो कह रहा है अब आप अंधे हो गए हो. ठीक है, सो आई विल स्टे विद यू ऑलवेज, तो मैं आपके साथ हमेशा रुकूंगा. यू सी द काइंड हार्टेडनेस हियर. व्हाट डू यू रियली अंडरस्टैंड बाय दिस स्वेलो, यहाँ पे आपको क्या समझ आता है अबाउट द स्वेलो? एवरी वन प्लीज टेल मी इन द कॉमेंट सेक्शन, वॉट एग्जैक्टली डू वी अंडरस्टैंड हेयर बाय दिस? Yes, everyone. What exactly do we really understand by the Pavni, my dear? I think you're attending my class for the very first time. If you would have just been in front of me, you would not have been able to say that. Anyway, I think you're not here to study well. So just being kicked out of the class. Okay. Tell me, everybody. What exactly is the meaning of the very sentence that we see here? Then the swallow came back to the prince. And you're blind now, he said. So I'll stay with you always. So tell me, everyone. He was kind, Queen Kanika. That's an absolute correct answer. Apart from that, what else? He started caring, and yeah, so he was a very caring, concerned person. Okay, he was very kind-hearted. He was good at heart. He was not selfish, mean, and self-centered. Okay, if he would have been like that, he would have just flown to Egypt the very first day when he had requested him to stay a little longer. I mean, sorry, not a little longer, for a night. Okay, is that clear? Right. No, little swallow, said the poor prince. You must go away to Egypt. Now you see, he is saying that there was no need for him to stay because the prince was not selfish. He realized that he himself was not like worthy enough to be staying there, and that's why he wanted him to just go away. Do you all get that, everybody? Swallow was caring, very good in hearted. Swallow. Dear Joshi, please make sure that you are writing the correct spelling. That really matters. All right, we're taken away, Kiran. Yeah, that was right. Cool.
Now what do we see? No, I will stay with you always and slept at the prince's feet. वो कह रहे नहीं मैं हमेशा आपके साथ ही रहूंगा और वो प्रिंस के फीट पर सो गया. All the next day, पूरे दिन अगले दिन he sat on the prince's shoulder, वो प्रिंस के शोल्डर पे बैठा रहा and told him stories of what he had seen in strange lands. और वो उनको stories बताने लग गया कि उसने अलग अलग जगहों पे क्या क्या चीजें देखी हैं. Dear little swallow, said the prince, you tell me of marvelous things. मतलब तुम मुझे बहुत अच्छी amazing चीजों के बारे में बता रहे हो. But more marvelous than anything is the suffering of men and women. लेकिन और भी ज़्यादा मतलब जो अब तुम मुझे sorry, marvelous is basically here something like wherein there are little sad things. तो वो कह रहे हैं लेकिन ज़्यादा मतलब ये ज़्यादा लेकिन इससे भी ज़्यादा भयानक चीज़ें क्या हैं जो लोग सफ़र कर रहे हैं. There is no mystery so great as misery. मतलब दुनिया में कोई भी एक इतनी बड़ी मिस्ट्री नहीं है जितनी की मिजरी है. Fly over my city. तुम मेरी सिटी के ऊपर जाके उड़ो लिटिल स्वेलो एंड टेल मी और मुझे बताओ कि वहाँ पे तुम क्या देख रहे हो. So the swallow flew over the great city. तो वो वहाँ जाके उस सिटी के ऊपर से उड़ा और उड़ान भरी एंड सो द रिच मेकिंग मैरी इन देयर ब्यूटिफुल हाउसेज. रिच मेकिंग मैरी मतलब दैट द रिच आर जस्ट हैप्पी इन देयर ब्यूटिफुल हाउसेज. While the beggars, that is the poor, they were sitting at the gates. वो वहाँ पे गेट पे बैठ के इंतजार कर रहे थे कि हमें कुछ दे दिया जाए. He flew into dark lanes. वो बहुत ज़्यादा dark lanes में भी गया मतलब बहुत ज़्यादा अंधेरी गलियों में गया और वहाँ पे उसने बहुत white faces देखे starving. Starving मतलब dying out of hunger. भूख लग रही है जिन्हें बच्चों को. Looking out listlessly at the black streets. जो मतलब continuously ठीक है बिना listlessly is without any energy. ठीक है वो देख रहे थे ब्लैक स्ट्रीट्स पे कि वहां से हमें कुछ खाना मिल जाए. अंडर द आर्चवे. आर्चवे के अंडर मतलब एक ब्रिज के आर्च आर्च जो बना हुआ था आर्चेस लाइक दिस ठीक है इसके अंडर उन्होंने टू उसने दो दे ही सॉ टू लिटिल बॉयज वर लाइंग इन ईच अदर्स आर्म्स टू ट्राई एंड कीप देमसेल्व्स वार्म. तो दो लड़के आपस में एक दूसरे के आर्म्स में थे क्यों क्योंकि उनको एक दूसरे को गर्म रखना था बहुत ठंडा था. हाउ हंग्री वी आर उन्होंने कहा मतलब उन्होंने क्या बात करी कि वो लोग बहुत भूखे थे. ऑल राइट यू मस्ट नॉट लाई हेयर तुम्हें यहाँ पे नहीं रुकना चाहिए. शाउटेड द वॉचमैन. वॉचमैन ने बोला एंड दे वॉन्डर्ड आउट इन टू द रेन और वो बाहर फिर बारिश में भाग गए. देन ही फ्लू बैक और वो वापस से चला गया. उसने जाके प्रिंस को सारा कुछ बताया. आई एम कवर्ड विद फाइन गोल्ड. वो कह रहा है कि मेरे ऊपर ना फाइन गोल्ड से मैं कवर्ड हूँ. यू मस्ट टेक इट ऑफ लीफ बाय लीफ. तो तुम लीफ लीफ एक एक लीफ करके उतारो और जाके गरीबों को दे दो ठीक है. द लिविंग ऑलवेज थिंक दैट गोल्ड कैन मेक देम हैप्पी. जो जिंदा होते हैं उनको हमेशा ही लगता है कि जो सोना है उनको खुश कर सकता है. लीफ आफ्टर लीफ ऑफ द फाइन गोल्ड मतलब कि पत्ती के बाद पत्ती निकालूं फाइन गोल्ड का. ऑल राइट द स्वेलो पिक्ड ऑफ ठीक है उसने किया. टिल द हैप्पी प्रिंस लुक क्वाइट डल एंड ग्रे. जब तक वो बिल्कुल ही डल मतलब बहुत ही ज्यादा थका हुआ और ग्रे मतलब लाइफलेस लगने ना लगे. लीफ आफ्टर लीफ ऑफ द फाइन गोल्ड ही ब्रॉट टू द पुअर. वो एक एक लीफ करके ना गरीबों में बांटने लगा. एंड द चिल्ड्रन फेसेस ग्रू रोजियर मतलब एकदम गुलाबी चेहरे हो गए यानी स्माइल ठीक है. वो हंसने लगे खेलने लगे स्ट्रीट में. वी हैव ब्रेड नाउ. अब वो खुशी से बोलने लगे अब हमारे पास खाना है. देन द स्नो केम. फिर स्नो आ गई एंड आफ्टर द स्नो केम द फ्रॉस्ट. फिर स्नो के बाद ठंड आ गई ठीक है. सो द स्ट्रीट्स लुक्ड एज इफ दे वर मेड ऑफ सिल्वर. अब जो स्ट्रीट्स कैसी लग रही थी जैसे कि सिल्वर से बने हुए हों. क्यों क्योंकि वाइट हो गई थी. एवरीबडी वेंट अबाउट इन फर्स मतलब सब लोगों ने गर्म कपड़े पहन लिए थे. एंड द लिटिल बॉयज वोर स्कारलेट कैप्स एंड स्केटेड ऑन द आइस. जो छोटे छोटे बच्चे थे उन्होंने कैप्स डाल ली थी ठीक है और वो ना स्केट कर रहे थे आइस पे क्योंकि सब जमना स्टार्ट हो गया था. द पुअर लिटिल स्वेलो ठीक है जो बच्चा जो पुअर बेचारा जो पुअर लिटिल स्वेलो था वो ना कोल्डर और कोल्डर होता गया मतलब उसे ठंड ज्यादा लगने लग गई. बट ही वुड नॉट लीव द प्रिंस लेकिन वो प्रिंस को छोड़ नहीं रहा था. He loved him too well. वो उसे बहुत ज्यादा अच्छे से प्यार कर रहा था. He picked up crumbs outside the baker's door. सो बेकरी थी उसके बाहर वो जो भी खाने का फेंक देते थे वो उसे उठा के उनके टुकड़ों को खाता था ठीक है जब बेकर नहीं देख रहा था. एंड ही ट्राई टू कीप हिमसेल्फ वार्म बाय फ्लैपिंग हिज विंग्स और अपने विंग्स को फड़फड़ा के वो कोशिश कर रहा था कि वो गर्म रहे. ऑल राइट ही विश यू ऑल अ वेरी गुड इवनिंग ऑल राइटी. बट इट लास्ट लेकिन फाइनली आखिर में ही न्यू दैट ही वॉज गोइंग टू डाई. उसको ये पता था कि वो मरने वाला है. He had just enough strength to fly up to the prince's shoulder once more. उसके पास बस इतनी सी एनर्जी रह गई थी कि वो उड़ के प्रिंस के शोल्डर पे जाके बैठ जाए.
Goodbye, dear prince. These were the last words. ठीक है. Will you let me kiss your hand? वो कह रहे हैं ठीक है बाय लास्ट गुड बाय. ठीक है क्या आप मुझे एक बार अलाउ करोगे कि मैं आपके हैंड्स को किस कर सकूं. आई एम ग्लैड दैट यू आर गोइंग टू इजिप्ट एट लास्ट. मेरे को खुशी है कि अब तुम फाइनली इजिप्ट जा रहे हो. यू हैव स्टेड हेयर टू लॉन्ग बट यू मस्ट किस मी ऑन द लिप्स फॉर आई लव यू. तो नाउ ही सेज कि हाँ तुम जा सकते हो. ठीक है तुम यहाँ बहुत टाइम तक रुक गए हो इजिप्ट में. सॉरी तुम यहाँ बहुत टाइम तक रुक गए हो. ठीक है लेकिन तुम मेरे मतलब लिप्स को किस करो क्योंकि मुझे मैं तुमसे प्यार करता हूँ. इट इज़ नॉट टू इजिप्ट दैट आई एम गोइंग. वो कह रहा है मैं इजिप्ट नहीं जा रहा हूँ. आई एम गोइंग टू द हाउस ऑफ डेथ. मैं क्या कहते हैं डेथ के घर जा रहा हूँ. डेथ इज द ब्रदर ऑफ स्लीप इज ही नॉट. मतलब जो डेथ है वो भाई है नींद का. नहीं ऐसा नहीं है. एंड ही किस्ड द हैप्पी प्रिंस ऑन द लिप्स एंड फेल डाउन डेड एट हिज फीट. तो उसने उसको किस किया और वो गिर गया. एंड ही डाइड एट द फीट ऑफ द हैप्पी प्रिंस. At that moment, a curious crack sound inside the statue as if something had broken. So, उसी moment पे एक एकदम से मतलब unknown कहीं से आवाज आती है कुछ टूटने की statue के अंदर जैसे कि कुछ टूटा हो. The fact is that जो fact क्या है कि वो जो lead का heart था leaden heart had snapped right in two. जो जो दिल था अंदर lead का वो दो हिस्सों में snap हो गया था. Snapped is like टूट गया था broke हो गया था. ठीक है it had broken. It certainly was a dreadfully hard frost. मतलब dreadfully मतलब extremely hard मतलब very much okay and frost मतलब ठंड. Okay एकदम जमा देने वाली ठंड. Early the next morning, अगले दिन सुबह the mayor okay जो mayor था city का was walking in the square below in company with the town councillors. So वो ना ऐसे square में वहाँ पे चक्कर लगाने आया था town councillors के साथ. As they passed the column, जैसे वो उस column के पास से निकले उन्होंने statue को देखा. Dear me, how shabby the happy prince looks, he said. Shabby मतलब कि कितना गंदा ये happy prince लग रहा है. How shabby indeed, so town councillors ने बोला हाँ सही में. वो always agreed with the mayor and they went up to look at it. तो obviously जो team councillors थे वो mayor से हाँ में हाँ मिलाते थे. अब वो उसको वहाँ पे देखने गए. All right, now the ruby has fallen out of his sword. ठीक है जो रूबी था वो गिर गया है उनके स्वाद से. हिज आईज आर गॉन एंड गोल्ड इज नो लॉन्गर देयर सेड द मेयर. इन फैक्ट ही इज अ लिटिल बेटर देन अ बेगर. वो कह रहा है कि ये थोड़ा मतलब गरीब से ही थोड़ा बेटर है. लिटिल बेटर देन अ बेगर सेड द टीम काउंसलर्स. एंड ही इज एक्चुअली अ डेड बर्ड एट हिज फीट. और एक डेड मरा हुआ बर्ड भी है जो उनके पैरों में गिरा हुआ है. मेयर ने बोला वी मस्ट रियली इशू अ प्रोक्लेमेशन दैट बर्ड्स आर नॉट टू बी अलाउड टू डाई. सॉरी हेयर मैं कह रहे हैं कि हमें ये नोटिस करना मतलब नोटिस भेजना होगा कि ऐसे बर्ड्स अलाउड नहीं है कि वो यहाँ के ऐसे मर जाएं. और टाउन क्लर्क को एक सजेशन भी देना है. सो दे पुल डाउन द स्टैचू ऑफ द हैप्पी प्रिंस. सो वो उठा मतलब वहाँ से खींच लिया हैप्पी प्रिंस का स्टैचू. एज ही इज नो लॉन्गर ब्यूटिफुल ही इज नो लॉन्गर यूजफुल. तो कह रहे हैं क्योंकि अभी सुंदर नहीं है तो अभी काम का नहीं है. आर्ट प्रोफेसर ऑफ द यूनिवर्सिटी सॉरी आर्ट प्रोफेसर ने कहा जो यूनिवर्सिटी पे था. Then they melted the statue in a furnace. Furnace as in like वो एकदम गर्म भट्टी जो होती है वहाँ पे उन्होंने उस स्टैचू को पिघला दिया. What a strange thing. कितनी अजीब सी बात है. जो वहाँ पे फाउंड्री में लोग काम कर रहे थे उन्होंने बोला कितनी अजीब सी बात है. फाउंड्री इज अ प्लेस जहाँ वो भट्टी में वो जलाते हैं. ऑल राइट दिस ब्रोकन लेड हार्ट विल नॉट मेल्ट इन द फर्नेस. कितनी अजीब बात है कि ये जो ब्रोकन जो टूटा हुआ लेड का हार्ट है ये मेल्ट नहीं हो रहा पिघल नहीं रहा इस भट्टी में. वी मस्ट थ्रो इट अवे हमें ना इसे फेंक देना चाहिए. सो दे थ्रू इट ऑन अ डस्ट हीप. ठीक है तो उन्होंने एक मतलब ऐसे मिट्टी का जो ढेर लगा हुआ था उसके ऊपर वो लेड का हार्ट फेंक दिया. वेयर द डेड स्वेलो वॉज ऑल्सो लाइंग जहाँ पे वो डेड स्वेलो को भी फेंका हुआ था. नाउ Bring me the two most precious things in the city, said God to one of his angels, and the angel brought him the leaden heart and the dead bird. So now you have rightly chosen, said God, for in my garden of paradise this little bird shall sing forever, and in my city of gold the happy prince shall praise me. तो लास्ट में ये लाइन्स ऐड हुई हैं जहाँ पे भगवान ये बोलते हैं कि मुझे सबसे ज़्यादा बहुत अच्छी प्यारी चीज़ें लेके आओ जो कि शहर से हैं. तो जो उनके एंजल्स हैं वो एक लेड का हार्ट लेके आई और एक डेड बर्ड लेके आई.
सो नाउ गॉड सेज कि तुमने बहुत सही से चूज किया, क्योंकि जो मेरा गार्डन है पैराडाइज, जो मेरा ये हेवन है, जो स्वर्ग है, यहाँ पे ये जो छोटा सा बर्ड है ये हमेशा क्या कहते हैं मेरे लिए गाएगा. और एंड इन माई सिटी ऑफ गोल्ड, और जो मेरी गोल्ड की जो सिटी है वहाँ पे हैप्पी प्रिंस हमेशा मेरी तारीफ करेगा. सो इट हैज बिन रिटर्न बाय ऑस्कर वाइल्ड, प्लीज रिमेंबर इट. ओके, समथिंग गुड फॉर यू, एंड आई होप दैट यू ऑल गॉट द मीनिंग ऑफ द चैप्टर एंड नो वन हैज एनी प्रॉब्लम. एनी बडी एनी इश्यूज? इज एवरीथिंग क्लियर? डायनेमिक बेटा इतना लेट आओगे तो कभी समझ में नहीं आएगा. बियॉन्ड टाइम मैम, किसी ने नोटिस नहीं किया हैप्पी फ्रेंड्स की रूबीन सफाइस कहाँ गए? क्वीन करने का बेटा किया ना नोट, मैंने आके देखा तो सही कि अब ये भी नहीं, कितना डल लग रहा है. ओके, एंड इट्स लुकिंग जस्ट अ लिटिल बेटर देन बेगर, बोला तो है. ठीक है, so we are done with the chapter everyone. You all have seen that in 10th grade we have like got the amazing results. CBSE class 10 achievers list, remarkable performance was being given by Unacademy learners in CBSE class 10 board examination 2022. 99.8% were the highest scorer, 412% learners secure 90% or more, 100 plus learners secure 95% or more, and 114 plus learners secured 100 marks in different subjects. So we have got iconic and plus everyone personal guidance, wherein like you'll be getting an iconic one-on-one guidance from the top exam experts. Test analysis would be there, one-on-one guidance from the top exam experts. Study planner would also be there everyone, all right, and you'll be having the study material as well, specialized notes and practice tests. Experts guidelines would also be there. In plus you'll be getting the live classes, weekly tests, structured courses and unlimited access. So guys, for the 90s we started with the master batch for all the subjects. It got started on 6th of October. Mode of delivery is English. We have Rashmi ma'am, Lakhan sir, Akash sir, Himal sir and Shivam sir teaching you all social science, English, Hindi, B science and maths respectively. Okay, then we have the Umang batch everyone. This is for 10thies everybody. So we got started this on 30th of September everyone. Mode of delivery is English. Shreya Santosh sir, Arshdeep ma'am, Digraj sir, I am there and Akash sir is also there. All right, we all are teaching you science, math, social science, English and Hindi respectively. My batch for 10th is going on TTS Tuesday, Thursdays and Saturdays at 6:30 p.m. in the evening. So you better be right there everyone. Use the code PSH10, subscribe right away and meet me in the plus classes for your betterment guys. Okay, thank you everyone. Alrighty, here we go. Queen Kanika, no my dear, I was not at all teaching in a speed like that, was the slowest I could have taught you guys. I hope that you all got that. In case if something is not clear, Manish my dear, you're very late in the class, we are just ending the class. Okay people, thank you everyone. All right, I hope you all loved in the session. Do not forget to like and share it with all your friends and definitely subscribe the channel if you're new and watching it for the first time. We're gonna catch up tomorrow, please be there. I'm gonna deal with the topic of grammar, which is modals. Okay, so take care, bye bye guys.